दोस्तों इस वीडियो में आप देख रहे हैं खून की बारिश हो रही है और आपको लगता होगा ये कोई चमत्कार है। दोस्तों ये चमत्कार नहीं है, ये ईरान के हार्मस द्वीप का वीडियो है। जब ईरान के हार्मस द्वीप पर बारिश हुई तो वहां की मिट्टी लाल हो गया और ये खून की तरह आपको दिखने लगा। लोग कह रहा है खून की बारिश हो रही है। ईरान के हार्मस द्वीप का जो मिट्टी है उसमें आयरन ऑक्साइड अधिक पाया जाता है। जब ये पानी के साथ अभिक्रिया करता है तो ये लाल हो जाता है, इसलिए आपको ऐसा लग रहा है यहाँ पे खून की बारिश हो रही है। ऐसा कुछ नहीं है। जैसे आप देखते हैं लोहे में जंग लग जाता है तो लोहा क्या होता है, लाल हो जाता है। ऐसा ही जैसे ही आयरन ऑक्साइड पानी के साथ अभिक्रिया करता है तो वो लाल हो जाता है। तो हार्मस द्वीप पर जब बारिश हुई तो लग रहा है ये खून की बारिश हो रही है, ऐसा कुछ नहीं है।